शेड्यूल के मुताबिक आप स्कूल या ऑफिस जा रहे हो और अचानक सबको अजीब आवाज़ें सुनाई देने को मिलती हैं। आवाज़ें ना तो किसी बर्ड से आती हुई लग रही होती हैं और ना ही किसी जानवर या इंसान से आती हुई लग रही होती हैं, लेकिन इसके बावजूद ये ऐसी अजीब साउंड होती हैं कि आपको गौर करने पर मजबूर कर देती हैं कि आखिरकार ये साउंड आ कहाँ से रही है। ये ऐसी साउंड होती हैं जो कि कुछ इंसान सुन सकते हैं जबकि बाकी इंसान इसको सुन ही नहीं सकते। ये कैसी मिस्ट्री है कि कुछ इंसान सुन सकते हैं और बाकी नहीं सुन सकते, हालांकि जो एक आवाज़ है वो हर इंसान को सुनाई देनी चाहिए। ये साउंड ऐसी है कि यह ह्यूमन हियरिंग रेंज में आती ही नहीं है। दिस इज़ कॉल्ड इंफ्रासाउंड। ये 20 हर्ट्ज से बिलो फ्रीक्वेंसी की साउंड होती है जो कि एक्चुअली हमारी हियरिंग रेंज से कम है, लेकिन इसके बावजूद इसके हमारे ऊपर बहुत ही ख़तरनाक इफेक्ट्स हो सकते हैं। जैसे कि यह हमारी हार्ट बीट तेज़ कर सकता है, हमें अंदरूनी तौर पर डरा सकता है, एक्चुअली हमें फील ना हो तब भी। ये ऐसी साउंड है जो कि हॉरर फिल्म में भी यूज़ होती है। ये ना तो किसी म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट से आती है और ना ही किसी सॉन्ग से आती है। ये ऐसी साउंड होती है जो कि आप सुन नहीं सकते, लेकिन उसके बावजूद आपका दिमाग सुन के इसके कुछ अजीब सी कैफियत आपके ऊपर तारी करता रहता है, जैसे कि आपका ब्लड प्रेशर अचानक से तेज़ हो जाना और आपका डर जाना। अगर इंफ्रासाउंड को हॉरर मूवीज़ में से हटा दिया जाए तो हॉरर मूवीज़ का आधा फियर तो वैसे ही ख़त्म हो जाएगा सिर्फ इस साउंड को हटाने से। ये 20 हर्ट्ज की बिलो की साउंड होती हैं जो कि एक्चुअली सुनाई नहीं जा सकती, ना ही सुनी जा सकती हैं। अब ये इतने लॉन्ग डिस्टेंस से ट्रैवल कर सकती हैं कि ये वॉल्स और बिल्डिंग्स के दरमियान से भी गुजर सकती हैं, उनको कोई भी रुकावट फील नहीं होती। अब ये मैंने आपको बताया कि जैसे कि ह्यूमंस को तो ये बड़ी अजीब लगती है आवाज़, लेकिन कुछ एनिमल्स जैसे कि एलिफेंट्स और वेल्स इसको यूज़ करके कम्युनिकेट करते हैं। लेकिन ऐसा क्या होता है कि एटमॉस्फेयर में ऐसी आवाज़ें सुनाई देती हैं, जैसे कि कुछ लोगों ने रिपोर्ट किया है कि उनको अजीब और गरीब आवाज़ें सुनाई देने लगती हैं, जबकि बाकी लोग सुन ही नहीं सकते। इसके पीछे क्या मिस्ट्री? इसके पीछे बहुत सारे पॉसिबल सोर्सेज हो सकते हैं, जैसे कि नेचुरल अर्थक्वेक्स, वोल्केनोज, स्टॉर्म्स, मीटियोर्स, ऑरोराज वगैरह। कुछ आर्टिफिशियल भी हो सकते हैं, जैसे कि न्यूक्लियर एक्सप्लोजन्स, रॉकेट्स, एयरक्राफ्ट एंड विंड टर्बाइंस। लेकिन ये इतनी कसरत से नहीं होते कि जैसे आप जाएं और वहाँ पर आपको हर दफ़ा ही कोई वोल्केनो फट रहा हो या अर्थक्वेक आ रहा हो या कोई न्यूक्लियर एक्सप्लोजन हो रहा हो। इसलिए साइंटिस्ट ने इसको एक मिस्ट्री का नाम दिया है। अब क्योंकि नेचुरल और आर्टिफिशियल की बहुत सारी मिसालें दी गई हैं, एक्चुअली हमें नहीं पता कि आवाज़ पैदा क्यों होती हैं। अब कुछ सोर्सेज वो अननोन हैं, जैसे कि ब्लू साउंड जो कि डिटेक्ट की गई थी पैसिफिक ओशन में 1997 में। साइंटिस्ट स्पेशल माइक्रोफोन्स को यूज़ करते हैं और सेंसर को यूज़ करते हैं इंफ्रासाउंड को डिटेक्ट करने में, लेकिन अभी तक इसके प्रॉपर सोर्सेज का पता नहीं चल पाया। कुछ नाम हैं इंफ्रासाउंड के, द टम, द हम, द टेस हम, द ब्रिस्टल हम, द स्काई क्वेक्स वगैरह वगैरह। इसके नाम एक्चुअली इसके साउंड से मैच करते हैं। एक्चुअली हमें सोर्स का नहीं पता कि आखिरकार ये साउंड प्रोड्यूस कैसे होती हैं और क्यों प्रोड्यूस होती हैं, कि ना किसी म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट से आती है लग रही होती हैं, और जबकि बाकी लोग सुन सकते हैं और बाकी कुछ नहीं सुन सकते। कोई लोग इसको इमेजिनेशन तस्वीर करते हैं, जबकि कुछ समझते हैं कि ये रियल एलियंस की तरफ से आने वाली साउंड है। इसका आंसर आप पे छोड़ते हैं। अब आपको क्या लगता है कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। जाते जाते सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलिएगा। अगले वीडियो में मिलेंगे, बाय।